ओके व्यूअर्स, ये हमारा सेल फोन हुआवे Y6 है। ये आप देख सकते हैं, सील पैक है। ठीक है, ये इनके जो है IMI नंबर है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ से भी सील्ड है। ये इसकी पीछे लिखा हुआ है मेड इन क्या है, कौन सी कंपनी है, प्रिंटेड कहाँ का है। ठीक है, ये इसकी कॉन्फ़िगरेशन है। ठीक है, 8 मेगापिक्सल रियर कैमरा है, 2 मेगापिक्सल फ्रंट है, 1.1 गीगा क्वाड कोर प्रोसेसर, 2 GB रैम, 16 GB रोम, 2200 mAh बैटरी विद स्मार्ट पावर सेविंग टेक्नोलॉजी के अलावा एंड्रॉयड 5.1 ऑपरेटिंग। और सबसे बेहतरीन बात जो है वो उसकी यही कि डुअल सिम। जितना ज़्यादा आजकल मार्केट के अंदर जो है इस चीज़ की धूम मची हुई है कि लोग कोशिश में रहते हैं कि किसी तरह से हमारे जो है वो कॉन्टैक्ट्स कि मोबाइल में सेव हो जाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो हम इस तरह हो नहीं पाता है, क्योंकि सिम के अंदर एक लिमिटेड साइज़ के कॉन्टैक्ट सेव हो सकते हैं, जैसे कि 200 300। इसी तरह मोबाइल में भी कुछ ही स्पेस होती है कॉन्टैक्ट सेव करने की, जैसे कि 200 to 300 to टोटल 500 600 तक आते हैं उसके अंदर। तो इसमें ये होता है कि लोगों के कॉन्टैक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन वो जो है सेव नहीं कर पाते। तो डुअल सिम का ये ऑप्शन अच्छा है कि जब डुअल सिम हो जाती है तो आपको 500 कॉन्टैक्ट्स की जगह 1000 कॉन्टैक्ट्स आप सेव कर सकते हैं। चलिए आइए इसको ओपन कर लेते हैं। और ये हमारा जो है वो बॉक्स ओपन हो चुका है। ये हमारा सेट है। जैसे कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल न्यू बॉक्स पैक सेट है ये। ठीक है, इसके साथ इन्होंने केसिंग भी लगाई हुई ब्राउन कलर की, जो कि इंतहाई खूबसूरत लग रही है। ठीक है, Huawei Y6 स्लिक डिज़ाइन, 5 HD डिस्प्ले, क्रिस्टल क्लियर साउंड, अल्ट्रा पावर सेविंग। ये इस मोबाइल हो गया हमारा। इसके अलावा हमारे पास जो सामान है, सामान में सबसे पहले जो है वो हमारे पास बुकलेट आ गई इसकी। इसकी बुकलेट आ गई। इसके अलावा इसके अंदर हमारे पास ये हैंड फ्री है। ठीक है, इसके अलावा इसके अंदर आपका ये चार्जिंग जैक हो गया आपका, हुआवे का अपना बना हुआ जैक है। ठीक है, ये हो गया हमारा। इसके अलावा हमारे पास जो है ये इसकी बैटरी आ गई। ठीक है, इसकी बैटरी है। और द लास्ट वन बट नॉट द लीस्ट, दिस इज USB डाटा केबल। ठीक है, ये इसकी USB डाटा केबल हो गई। ठीक है, तो ये तमाम चीज़ें हो गई इसकी। मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। थोड़ा सा स्लिपरी है ये।
हाथ से फिसल रहा है। ये हो गया था ओपन। ये केसिंग है इसकी, ठीक है। खूबसूरत सा मोबाइल है, गोल्डन कलर में, ठीक है। हम बैक कवर खोल लेते हैं। ये हमारा पूरा इसकी कॉन्फ़िगरेशन लिखी हुई है इसके अंदर, मॉडल लिखा हुआ है, IMI नंबर, IMI2, SIM2 की दोनों सिम की जगह हैं ये। एक सिम यहाँ पे लगेगी, एक सिम यहाँ पर लगेगी, और जो माइक्रो SD कार्ड की जगह है वो यहाँ पर है, ठीक है। हम यहाँ इसकी बैटरी लगा लेते हैं। ये बैटरी लगा ली। ये हमारा मोबाइल ऑन हो चुका है। इसकी लैंग्वेज ऑप्शन आ गया, यहाँ से लैंग्वेज चेंज कर लेते हैं। वाईफाई का ऑप्शन है, इसको स्किप कर देते हैं, सिम हम लगाना नहीं चाहते। नेक्स्ट एग्री कर लेते हैं, नेक्स्ट देखिए कॉन्फ़िगरेशन हो चुकी है इसकी। ये हमारा मोबाइल आ गया, ठीक है। इसके तमाम बटन्स हैं, ये ऑप्शंस हैं हमारे पास। मैसेजिंग का ऑप्शन है, हमारे पास इंटरनेट का ऑप्शन है। इसके अलावा आपको मैं कॉन्फ़िगरेशन इसकी बता चुका हूँ। तमाम इसके अंदर चीज़ें हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक, इसके अलावा ट्विटर, और जो एप्लीकेशन आप नॉर्मली डालना चाहें, जो हम लोग मोस्ट कॉमनली यूज़ करते हैं, वो तमाम एप्लीकेशन इसके ऊपर आराम से रन होती हैं। ठीक है, ये इसका प्रोटेक्टर अभी इसके ऊपर लगा हुआ है, जो इसके ऊपर शील्ड होती है। जो आप न्यू मोबाइल परचेज़ करते हैं तो उसके ऊपर एक शील्ड लगी हुई होती है, वो शील्ड अभी मैंने उतारी नहीं है, इस वजह से थोड़ा सा आपको ब्राइटनेस जो है या स्क्रीन जो है इसकी डिम नज़र आ रही है, ठीक है। तो तमाम चीज़ें आपके सामने हैं। ये हमारे पास फ़ोन मैनेजर है, रैम भी 2 GB है, तो इसकी वर्किंग भी फास्ट है। मुझे जो इसकी जो चीज़ पसंद आई है, सबसे ज़्यादा पसंद आई है, वो उसकी डुअल सिम जो एक फैसिलिटी इन्होंने दी है इसके अंदर, वो सबसे ज़्यादा। ये सेटिंग में चला गया, मैं सेटिंग में गया, अबाउट फ़ोन में जाके इसका फ़ोन पढ़ लिया, मॉडल कौन सा है, बिल्ड नंबर, CPU, रैम कितनी है, देख सकते हैं आप। रैम इसकी 2 GB है, ठीक है। इसके अलावा क्वाड कोर इसका प्रोसेसर है। फ़ोन स्टोरेज जो है वो इंटरनल 16 GB, जिसको हम रोम भी कहते हैं। रेजोल्यूशन है एंड्रॉयड है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास जो है कस्टम वर्जन दिखा रहा है यहाँ नीचे, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास मॉडल नंबर है, तमाम चीज़ें इसकी। और इसके अलावा अगर हम देखना चाहें क्या क्या ख़ास चीज़ है इसमें, तो तमाम चीज़ें इसके अंदर वैसे मौजूद हैं। पावर सेविंग ऑप्शन, बैटरी टाइमिंग, बैटरी जो है वो इसका 55% है, और ये चीज़ें रनिंग में हैं। बैटरी स्टेटस ऑन करते 55% है।
डिस्प्ले है। सबसे अच्छी चीज़ एक ये भी है इसके अंदर कि एंड्रॉयड जो है वो 5.1 है, ठीक है। और दूसरी बात ये है कि इसका स्क्रीन साइज़ कम है, साइड इतना हैवी नहीं है, जिसकी वजह से जो है वो आप जो है अगर पॉकेट में इसको रखना चाहें तो आपको हैवी फील हो। बिल्कुल नॉमिनल साइज़ का है, नॉमिनल वेट का है, आप कहीं भी लेके आराम से जा सकते हैं। कैमरा इसका बहुत अच्छा है। कैमरा रिज़ल्ट जो है वो भी देख लेते हैं। इसका कैमरे का ऑप्शन जो है वो मिल नहीं रहा मुझे। एनीवेज कैमरा इसका अच्छा ही है। ये रहा कैमरा हमारे पास, ठीक है। कैमरे का रिजल्ट है, देख सकते हैं इसको सामने। ठीक है, ये इसका कैमरे का रिज़ल्ट है। इसके अलावा वीडियो का रिज़ल्ट भी इसका अच्छा है, सही है। तो ये तमाम चीज़ें थी जो कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था। तो इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ इंशाल्लाह हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।